अब मंजिल दूर नहीं, कहीं राह में थक ना जाना, यही मकाम है ये सोच के बढ़ते जाना। बस चाहा था हमने 2 पल की हंसी खुशी, उस 2 पल के सदके कहीं हिम्मत हार ना जाना। जो आए ना उम्मीदी हंसकर टाल जाना, उम्मीद जहां ले जाए उस राह पे मुड़ जाना। जरा देर सही लेकिन वो घड़ी अब दूर नहीं, जरा ठहर और देख अब मंजिल दूर नहीं।